सिर्फ से मौतों का जो मामला है उस पर प्रदर्शन किया जा रहा है। अब लोग सड़कों पर उतर आए हैं। जयपुर से ये खबर सामने आ रही है जहां पर लोग सड़कों पर उतर आए हैं, विरोध प्रदर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं। आरोपियों को सजा देने की मांग यहां पर की जा रही है। तो हम जानते हैं कफ सिरफ के चलते कई बच्चों की जान चली गई है। मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा मौतें हुई हैं, राजस्थान में भी जान गई है, तमिलनाडु में भी जान गई है। ऐसे में लोगों का गुस्सा जो है अब वो इस तरह से सामने निकल कर आया है कि वो सीधे तौर पर सड़कों पर उतर आए हैं और उनका ये कहना है कि जो आरोपी है इस मामले में, जिनका दोष है, जिनके चलते बच्चों की जानें गई हैं, उन्हें सजा मिलनी चाहिए, उन्हें सलाखों के पीछे भेजा जाना चाहिए। तो ये मामला लगातार बढ़ता जा रहा है, लोगों की नाराजगी लगातार सामने आ रही है। और अब जयपुर से ये खबर सामने आई है जब लोगों का गुस्सा इस तरह से सामने आया है। दवाएं तबीयत को ठीक करने के लिए खाई जाती हैं, लेकिन जब ये दवाएं जानलेवा बन जाएं तो ऐसे में इस तरह का गुस्सा होना जायज़ है। जिस तरह के मामले सामने आए हैं कफ सिरप को लेकर, उसने सबको चिंता में डाल दिया है। तो यहाँ पर एक के बाद एक कई बच्चों की जाने के बाद अब लोग यही सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर बच्चों के कातिल कौन है और आखिर सजा कब मिलेगी। तो ये जयपुर की तस्वीरें आपको देख रहे हैं जब लोग सड़कों पर उतर आए हैं और जब जांच हुई है यहाँ पर कंपनी की, तो कोल्ड्रिफ सिरप जो था उस पर डायएथिलीन ग्लाइकॉल मिला है। और ये लोगों का गुस्सा, सड़कों पर उतर आए, नकली दवा बंद करो, दोषियों के खिलाफ कार्रवाई करो, इस तरह के पोस्टर बैनर लेकर लोग अब सड़कों पर उतर आए हैं और जमकर अपना विरोध दर्ज करवा रहे हैं। तो वो कफ सिरप जो बच्चों को तबीयत ठीक करने के लिए दिया गया था वो उनके लिए जानलेवा साबित हुआ है। तो ये आप देख रहे हैं लोग, जयपुर की तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं जहां पर मासूमों की मौत को लेकर लोग इस तरह से सड़कों पर उतर आए हैं। कैसन्स फार्मा की कई दवाइयां जो है उन्हें बैन कर दिया गया है। कार्रवाई जो हो रही है उसके बारे में भी आपको बताते चल रहे हैं। यहाँ पर कई दवाओं पर यहाँ पर रोक लग गई है। ड्रग्स कंट्रोलर राजाराम शर्मा को यहाँ पर निलंबित कर दिया गया है और कफ सिरप से अब तक 3 संदिग्ध मौतों की बात कही जा रही है। जाँच के लिए विशेषज्ञों की समिति भी गठित कर दी गई है। तो ये कफ सिरप जो जानलेवा साबित हुआ उसके बाद अलग अलग एक्शंस जो यहाँ पर लिए जा रहे हैं। डेक्स्ट्रोमेथोरमपन जो युक्त दवाएं हैं उन पर भी रोक लगा दी गई है। विरोध प्रदर्शन नकली दवा को लेकर हो रहा है और ये विरोध प्रदर्शन इसलिए हो रहा है क्योंकि सरकार को यही समझ नहीं है कि यदि आप नकली दवा बेचोगे तो फिर लोग बचेंगे कैसे। तो सरकार को जवाब देना पड़ेगा और दवा के नाम पर किसी की कीमत पर जहर को बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। सरकार तो उन कंपनियों को बचाना चाहती है जिनसे पैसे लिए हैं। तो ये सरकार में भ्रष्टाचार, दवाई के नाम पर भ्रष्टाचार कर रही है सरकार। इससे ज़्यादा पाप क्या हो सकता है। और ये जो कर रही है सरकार वो बिल्कुल गलत है। इसको लेकर कांग्रेस सड़कों पर उतरी है और किसी भी कीमत पर सरकार की इस तरह की कार्रवाई को स्वीकार नहीं किया जाए। आज नकली दवाइयां बिक रही है और नकली दवाई से मौत हो रही है। सरकार बचाव करने में लगी हुई है, बजाय बचाव करने के बहाने ढूंढने के ऐसी दवाइयां बेचने वालों पे प्रतिबंध लगाए और उनको सजा दे। देश के कार्यकर्ता किसी भी हालत में सरकारी दवाइयों के 2 मापदंड नहीं चलने देंगे। आज आपने पढ़ा होगा अखबार में कि जो दवाई कंपनियां हैं वो एक ही दवाई 2 तरीके से बना रही है। ये निंदनीय है। हम इसको खंडन करते हैं और सरकार से अपील करते हैं कि लोगों की दवा। तो विश्वास शर्मा हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़ गए हैं। विश्वास, इस वक्त क्या स्थिति है वहां पर और ये विरोध प्रदर्शन क्या कांग्रेस पार्टी की तरफ से किया जा रहा है या यहाँ पर वो अभिभावक भी हैं जिन्होंने अपने बच्चों को खोया है? विश्वास, आप सुन पा रहे हैं हमें? जी बिल्कुल जी, देखिए
किस तरह से यहाँ पर जो कांग्रेस के कार्यकर्ता हैं वो लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं। जो कफ सिरप के जो मामले लगातार राजस्थान में आए उसको लेकर के आज कांग्रेस की तरफ से ये प्रदर्शन है। पूर्व मंत्री खाचरियावास जो है, प्रताप सिंह खाचरियावास, वो उनके नेतृत्व में जो प्रदर्शन है वो यहाँ पर किया जा रहा है। और उनके साथ ही विधानसभा मुख्य सचेतक रफीक खान और अमीन कागजी जो विधायक हैं जानपुर विधानसभा से, वो यहाँ पर हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरीके से जो पूरा प्रोटेस्ट है ये किया जा रहा है। देखिए पूरा ये जो मामला है यहाँ पर है, कांग्रेस के जो कार्यकर्ता लगातार यहाँ पर हैं। सर, कांग्रेस की तरफ से प्रदर्शन किया जा रहा है, क्या पूरा मामला क्या कहेंगे? देखिए, आज जो जयपुर में घटना हुई है नकली दवाइयों को लेकर, सरकार को ये समझना चाहिए कि जो भी दोषी है, दवाई बनाने वाली कंपनियों के दो मानक नहीं हो सकते कि जो सरकार में दवाइयां जा रही है वो घटिया है, जिससे लाखों लोगों को जीवन संकट में। मैं सरकार को कहना चाहता हूँ कि इस चीज को समझे और संज्ञान ले। माननीय मुख्यमंत्री जी और चिकित्सा मंत्री जी इस पे संज्ञान लेकर दोषियों के खिलाफ कार्रवाई करें और मुआवजा दें। ये नहीं चलने वाला है। हमारी सारी योजनाएं बंद कर दी। चिरंजीवी योजना से लाखों लोगों को फायदा हो रहा था, इन्होंने सरकार ने बंद कर दी। आज इलाज के नाम पर कुछ नहीं है, सारे हॉस्पिटल्स में डॉक्टर नहीं है। कल एसएमएस के अंदर एक बच्चे की आंखें निकाल ली, मंत्री प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उठ गए, जवाब नहीं दे पाए। शर्म आनी चाहिए बीजेपी के लोगों को। सर, अभी तो सरकार दावा कर रही है कि हम जांच करवाएंगे, आश्वासन दे रही है, कह रही है। देखो, ये लीपापोती की सरकार है।